लातूर से करीब 50 किलोमीटर दूर किल्लारी गांव में 30 सितंबर 1993 की आधी रात 3:56 पर प्रकाश काळे गणपति का विसर्जन करके अपने घर सोने की तैयारी में था। उसी वक्त महाराष्ट्र के तत्कालीन मुख्यमंत्री शरद पवार मुंबई में अपने मुख्यमंत्री निवास वर्षा पर सोने की तैयारी में थे। अचानक उनके कमरे की खिड़कियां हिलने लगी। उसी वक्त शरद पवार ने सातारा के कोयना में अर्थक्वेक मॉनिटरिंग सेंटर में कॉल किया। हॅलो, कोयनामध्ये भूकंपाचे धक्के जाणवले आहेत का साहेब? लातूरची किल्लारी मुजीब बेटा, उस रात के बारे में क्या बताऊं? उस रात का मंजर आज भी सोने नहीं देता। उस रात मैं जब गणपति विसर्जन करके घर सोने आया, बिस्तर पे लेटा ही था कि कुत्तों की भौंकने की आवाजें आने लगी। मैं बाहर आया और कुत्तों को भगाने लगा, लेकिन उसी वक्त धरती हिलने लगी। मेरा मिट्टी का घर मेरे आंखों के सामने गिर गया। प्रकृति ने अपना रौद्र रूप दिखाया। आसमान में सिर्फ धुआं नजर आता था। रस्तों पर लोगों के शव पड़े हुए थे। एक ही चीता पर कई लोगों का अंतिम संस्कार किया जाता था। करीब 52 गांव और 30,000 घर बर्बाद हो चुके थे और करीब 8,000 लोग अपनी जान गंवा बैठे। पूरे के पूरे परिवार खत्म हो चुके थे। हम सब इस दुनिया में मेहमान हैं। प्रकृति के आगे कोई नहीं है। लेकिन अगर सब लोग इंसानियत के नाते एक हो जाए तो हम प्राकृतिक आपदा से जरूर निपट सकते हैं। यही भारत के लोगों ने, प्रशासन ने और सरकार ने करके दिखाया। उस वक्त के कलेक्टर को हम नहीं भूल सकते। उन्होंने हमारे 52 गांव फिर से बसाने में मदद की। गांव तो बस गए, लेकिन गांव का अपनापन, वो अपने लोग आज भी नहीं लौटे। ये आंखें आज भी किल्लारी के भूकंप की यादें नहीं भूली और न कभी भूल पाएगी।